क्या आपको कभी फील होता है कि कोई आपको सीक्रेटली घूर रहा है? इसका पता लगाने का एक डार्क साइकोलॉजिकल हैक बताता हूँ। जब भी आपको किसी पे शक हो, बस एक बड़ी सी फेक यौन लो, मतलब झूठ मूठ की उबासी लो और इधर उधर देखो। अगर वो इंसान भी तुरंत यौन करता है तो बस्टेड, वो पक्का आपको ही देख रहे थे। साइंस के हिसाब से यॉनिंग कंटेजियस होती है। उनके मिरर न्यूरॉन्स ने सबकॉन्शियस तरीके से आपको कॉपी कर लिया। वैसे सच बताना, ये सुनकर आपको यौन आई या नहीं? कमेंट्स में बताओ।